दोस्तों नमस्कार। आज मैं एक ऐसी बीमारी जिसे अपन खांसी कहते हैं, इस समय अत्यधिक मात्रा में अत्यधिक लोगों की ये बीमारी हो रही है। इसका कारण मौसम में बदलाव होना ही है। प्रत्येक घर में एक दो रोगी ऐसे मिल रहे हैं जिनके खांसी हो रही है, भले ही सूखी खांसी हो, भले ही कफ वाली खांसी हो। दोस्तों वैसे तो देखें तो खांसी एक आम समस्या है। ये बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक किसी को भी हो सकती है। मौसम में जरा सा बदलाव हो जाए तो खांसी होना एक आम समस्या के रूप में देखा जाता है। इसमें गले में कांटे चुभने जैसी वेदना पैदा होती है। जैसे अपन देखें कि जो आदि धान्य है, इनके जो सूक्ष्म तंतु होते हैं वो तंतु जैसे गले में चुभ रहे हो ऐसा प्रतीत होता है। ये गले में चुभन गले की श्लेष्मिक कला के अंदर उष्मा की विकृति के कारण से उत्पन्न होता है, जिसके कारण से गले में चुभन होती है, गले में वेदना पैदा होने लग जाती है, भोजन में अरुचि उत्पन्न होने लग जाती है, गले में खराश उत्पन्न होने लग जाता है और खांसी कई बार तो लगातार इतनी तेज आती है कि सर भी दर्द करने लग जाता है। कई रोगों में ऐसा देखा जाता है कि उपद्रव के रूप में भी खांसी का रोग उत्पन्न हो जाता है। गले में या तालू में लेप जैसा प्रतीत होने लग जाता है। यह खांसी दो प्रकार की होती है। एक तो होती है सूखी खांसी और एक होती है तर या बलगम वाली खांसी। सूखी खांसी में कांसी के टूटे हुए बर्तन के गिरने के समान आवाज आती है, परंतु कफ नहीं निकलता। और तर खांसी जिसे अपन बलगम वाली खांसी कहते हैं, उसके अंदर खांसी के साथ में कफ भी निकलता है। ऐसी स्थिति में मैं आपको एक ऐसे घरेलू उपाय बता रहा हूं जो सरलतम तरीके से आप अपने घर में कर सकते हैं। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, यदि ये उपाय आप अपने घर में करेंगे तो निश्चित ही खांसी रोग से जल्दी आराम मिल जाएगा। एक अच्छा सा उपाय बताता हूं। बादाम की छिली हुई मूंगी 7 दाने लें, 2 तोला यानी कि 20 ग्राम मिश्री लें। इन दोनों को अच्छी प्रकार से पीस लें। पीस कर और गोदुग्ध के मक्खन के साथ में इसे प्रातः काल यदि सेवन करें और सायंकाल 1 चम्मच दूध की मलाई का सेवन करें तो सूखी खांसी 2 या 3 दिन के अंदर खत्म हो जाएगी। ऐसा प्रयोग बच्चों में अवश्य करें। सभी लोग इस औषध का प्रयोग कर सकते हैं, इस योग का प्रयोग कर सकते हैं। दूसरा एक योग आता है मीठी पुड़िया। मीठी पुड़िया का मतलब 10 ग्राम भुनी हुई फिटकड़ी लें और 10 ग्राम देसी खांड लें। इन दोनों को मिलाकर अच्छी तरह पीसकर 14 पुड़िया बना लें। इसके अंदर 1 पुड़िया सुबह, 1 पुड़िया सायंकाल। यदि जिसके सूखी खांसी आ रही है वो तो गुनगुने दूध के साथ में सेवन करें, और यदि किसी के गीली खांसी यानी कफ वाली खांसी आ रही है वो जल के साथ में सेवन करें। निश्चित है 3-4 दिन में आप देखेंगे कि आपकी खांसी अवश्य रूप से खत्म हो जाएगी। और तीसरा प्रयोग जो मैं बताता रहता हूं, जो औषध की औषध है और चाय का स्वाद होता है। 1 चम्मच गेहूं 1 गिलास पानी में उबालें। उबलते उबलते जब चौथाई पानी शेष रह जाता है तो उस पानी को छान लें और उस पानी में 1 चुटकी सेंधा नमक मिलाएं और उसे चाय की तरह गुनगुना पिएं। यदि लगातार आप सुबह शाम दोनों समय पिएंगे तो 2 या 3 दिन में आपकी खांसी खत्म हो जाएगी। दोस्तों ये ऐसे उपाय हैं जो हर व्यक्ति अपने घर में कर सकता है और करना भी चाहिए। यदि आप ऐसे प्रयोग करेंगे
तो खांसी निश्चित रूप से खत्म हो जाएगी। दोस्तों, यदि आज आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर करें, और यदि मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य करें, जिससे कि आगे भी मैं आपको इस प्रकार की जानकारी देता रहूं। धन्यवाद।